तो मेरे पास रिक्वेस्टेड वीडियो थी ये कि आप अपने बेबी के लिए क्या करते थे या अभी भी क्या करते हो जब विंटर सीजन आता है और बच्चों को कोल्ड एंड कफ होता है। देखिए, कोल्ड एंड कफ हर बच्चे को होता है, ये बहुत ही नेचुरल है। और बच्चे हमारे जो हैं वो कभी कोई कैप नहीं पहनता, कोई सॉक्स नहीं पहनता और कपड़े पहनने में तो बहुत इरिटेट हो जाते हैं वो खुद ही। तो चलिए आज इसके बारे में बात करते हैं और जानते हैं क्या करती हूँ मैं। फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्माइल विद शिवी। कैसे हैं आप सभी लोग? होपफुली आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए आपका ही से रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आई हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हैं, इस बार नॉर्थ इंडिया में और इंडिया के काफी हिस्सों में बहुत ज्यादा विंटर के वजह से जो ठंड हो रखा है वो बच्चों के लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, कोल्ड एंड कफ। क्योंकि हमारे बच्चे जो है वो शूज नहीं पहनते, कैप नहीं पहनते और बच्चे जो है ऐसे ही सबके होते हैं। उनको 10 बार दिन में पहनाओगे आप और वो 10 बार निकाल के फेंकते हैं। ये हर घर में यही प्रॉब्लम है, हर बच्चे के साथ। तो बच्चों को इस वजह से कोल्ड एंड कफ हो जाता है और इसके लिए हमें कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं। बट इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ थोड़ा बहुत बताना चाहती हूँ कि आपको थोड़ी भी इंडिकेशन ऐसे लगती है जो सीरियस कंडीशन में है, लाइक बच्चे को कोल्ड एंड कफ के साथ फीवर भी हो रहा है या फिर 2 दिन से ज्यादा कोल्ड एंड कफ हो गया, तो प्लीज अपने चाइल्ड स्पेशलिस्ट जो भी आप डॉक्टर को जिसको दिखाते हैं अपने बच्चों को, आप उनसे कंसल्ट कीजिए। इसके लिए आप घरेलू उपाय मत उपाय कीजिए, क्योंकि बच्चों के मामले में लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतनी चाहिए। आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। 2 दिन से ज्यादा हो रहा है, तो आपको लग रहा है बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, चाहे 1 दिन पे ही लग रहा हो, तो प्लीज आप तभी डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। आते हैं वीडियो पे। तो टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक पे ये कि अगर बच्चों को कोल्ड एंड कफ हो जाए तो घर पे क्या क्या उपाय कर सकते हैं इस कंडीशन में जो नॉर्मल कोल्ड एंड कफ होता है। लाइक जैसे कि आपके बच्चे को नोज ही निकल रही है या फिर छींक बार बार आ रही है या थोड़ा सा आपको लग रहा है कि वो सोते वक्त थोड़ा सा खड़खड़ हो रहा है, मतलब कि लाइक कफ टाइप का लग रहा है आपको, आप इतना फील कर सकते हैं। एक माँ तो बहुत आराम से फील कर लेती है जब बच्चे को साथ रहती है ये सारी चीजें और बच्चा नहीं मान रहा है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो स्टार्टिंग के 1 ईयर जो है बच्चे को अगर माँ का दूध मिले यानी कि ब्रेस्ट फीड मिले तो बहुत बेटर होता है हर बच्चे के लिए। वो एक दवाई से कम नहीं होता, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में जो होता है वो सबसे ज्यादा सारी दवाओं का कवरअप होता है, आप ये कह सकते हैं। और बच्चे जो है काफी डिजीज से बचे हुए होते हैं। तो मिल्क बच्चे को मिल रहा है तो कोल्ड एंड कफ से काफी बच्चों को रिलैक्सेशन मिलता है, ये बहुत फैक्ट बात है। और अगर आप दे सकते हैं, आप दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। सेकंड, आप अपने बच्चों को स्टीमिंग दिलाइए। देखिए, स्टीमिंग के 2 प्रोसेस होते हैं। आप बहुत से लोग तो हॉस्पिटल जाके दिखा देते हैं, दिला देते हैं। कुछ लोग घर पे एक मशीन भी आती है जो स्टीमर आता है, 250, 300, 350 तक की रेंज का आता है, जो कि आपको अमेजोन फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा बड़ी इजीली। और वहां से आप लेकर के बच्चों को आराम से आप स्टीमिंग दे सकते हैं। अगर मैं आपको ये बताऊं कि आप इसको घर पे भी दे सकते हैं तो आपके लिए थोड़ा सा इजी है, बट उसके लिए आपको थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा। लाइक एक पतीले बड़े भगोने में आप पानी लेकर थोड़ा सा नमक डाल करके उसको अच्छी तरीके से बॉईल कर लीजिए। फिर उसका जो भाप हो रहा है वो बच्चों को खेल खेल में आप दीजिए, बट बच्चों को केयरफुल आपको रहना है। बच्चे से ज्यादा आपको रहना है कि बच्चों को आप अच्छे से पकड़ के रखें, बच्चा उस पानी में ना गिरे। आप बच्चे को थोड़ा सा टर्न करके उसको हल्का सा स्टीम देकर तुरंत हटा लें, फिर दे और तुरंत हटा लें, ताकि बच्चे को थोड़ा सा उसका स्टीम मुंह पे जाएगा, फेस पे जाएगा, उसकी नोज के अंदर जाएगा, तो वो जो ब्लॉकेज है वो ओपन होना शुरू हो जाएंगे। उससे बच्चे को थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा। फोर्थ, आप बच्चे के साथ ये भी कर सकते हैं कि बच्चे को जब रात में सोने वाला हो तो उससे पहले आप बच्चों को ऑयल, सरसों का तेल जो है वो आप ठंडी के टाइम पे सरसों का तेल ही यूज कीजिए। कोई कोकोनट ऑयल और अदर ऑयल नहीं यूज कीजिए, सरसों का तेल ऑयल यूज कीजिए। उसके लिए कैसा आपको तेल बनाना है वो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी डाल रखा है, तो आप उसे देख सकते हैं मेरे चैनल पे। लहसुन, साथ में आप उसमें अजवाइन और थोड़ा सा आप हींग डाल करके उसको ऑयल को बना लें। गोल्डन ब्राउन तक होने तक आप लहसुन को रखेंगे, कोई ब्लैक नहीं होने देंगे। उसमें से एक अलग से खुशबू भी आने लगेगी तेल से। और जैसे तेल का टेम्परेचर थोड़ा सा गुनगुना हो जाएगा, देन उसके बाद बच्चे के चेस्ट पे, बैक पे आप हथेली पे और पैर के तलवे पे लगा के हल्का सा, आपको कोई भी बच्चे के कपड़े नहीं उतारने विंटर सीजन पे, सिर्फ आपको इतनी ही जगह पर बच्चों के हल्के सी मसाज हल्के हाथों से करके बच्चों को सुला देना है। उससे बच्चों को काफी रिलैक्सेशन मिलेगा। या फिर आप एक गरम तावा करके बच्चों को जब भी आप ऐसे मसाज करने के बाद थोड़ा सा बच्चों को लग रहा है कि आपको उसको चेस्ट पे ज्यादा इन्फेक्शन सा लग रहा है या कफ ज्यादा लग रहा है, तो थोड़ा सा तावा को गर्म करके या लोहे की कढ़ाई को गर्म करके और उसमें हल्का सा कॉटन कपड़ा लेकर के और टेम्परेचर पहले अपने आप स्किन पे लगाएंगे कि वो ज्यादा तो नहीं हो रहा कि बच्चा जल जाए।
स्किन पे अपने लगाकर एक बार आप चेक करेंगे। देन उसके बाद बच्चे को आप साइड में, मतलब फ्रंट साइड और बैक साइड में आप बच्चों को उसमें कॉटन के कपड़े से सेक सकते हैं। फिर आता है कि बच्चे का जो लास्ट मैं बताना चाहूंगी, बच्चे इस टाइम पे काफी अपने आप को लेजी फील करते हैं, तो प्लीज बच्चे को आप सोने दीजिए। मैं देखती हूँ कि बच्चे जो है, हम बहुत परेशान हो जाते हैं, ज्यादा सो रहा है, ज्यादा सो रहा है। कोई बात नहीं, आप बच्चों को सोने दीजिए। बच्चे जितना इस चीज से आप बच्चों की तबीयत खराब है तो आप बच्चों को इस टाइम पे सोने देंगे तो बच्चे और ज्यादा रिलैक्स फील करेंगे और जल्दी कवर अप होगा उनको ठीक होने में। कुछ अब मैं साथ में आपको बताना चाहूंगी, इसके साथ साथ आप घर में कुछ थोड़ी चीज मेडिसिन रख सकते हैं कोल्ड एंड कफ के लिए। लाइक हनी टच जो है बहुत ही नेचुरल है। मेरी बेबी को डॉक्टर ने रिकमेंडेड किया था कि जब वो छोटी थी, इवन 2-3 मंथ्स की थी, तभी दे दिया था कि अगर जब विंटर आया था टाइम, तो उन्होंने बोला था कि अगर बच्चे को कभी भी कोल्ड कफ होता है तो आप हनी टच की जो है इतना आप 2 बूंद आप दे सकते हैं, जो कि वो ड्रॉप जो होती है उससे दे सकते हैं, और इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि ये बहुत ही नेचुरल है, नेचुरल इंग्रेडिएंट से है, कोई भी इसमें कोई भी परेशानी नहीं होती। तो आप हनी टच दे सकते हैं। साथ में ये बेबी रब जो है मैं ये भी यूज करती हूँ, ये भी मैंने डॉक्टर से पूछा था। आप जो है ये विक्स का नॉर्मल जो विक्स आती है वो विक्स नहीं लेंगे जो आप लोग अपने लिए यूज करते हैं। बेबी का एक बेबी रब अलग आता है, क्योंकि नॉर्मल विक्स जो होती है उसमें जो स्मेल होती है काफी तेज होती है और उसकी काफी लाइट होती है, और बच्चे के लिए जब बच्चा सो रहा हो, उससे पहले नहीं, बच्चा जब सोने जा रहा हो या सो गया हो, तो आप हल्के हाथों से इसको लेकर के, आप ऑयल मसाज नहीं कर सकते तो इसको लेकर के आप थोड़ा सा फ्रंट में और बैक पे लगा करके मसाज कर सकते हैं और बच्चे को सोने दीजिए। थोड़ा सा नोज के पास, नोज के ऊपर आप लगा सकते हैं, थोड़ा हेड पे भी लगा सकते हैं, बट आईज के पास मत लगाइएगा कि आंखों के पास बच्चों को थोड़ा सा असर करता है। बट इसकी स्मेल उतनी तेज नहीं होती जितनी वो होती है, उसमें मना भी किया गया है कि वो बच्चे के लिए यूज नहीं किया जाता। ये जो है आप बच्चे के लिए यूज कर सकते हैं। ये कंफर्ट फॉर बेबीज लिखा है और ये बहुत ही, आप ऐसी कुछ मेडिसिन जो है कोल्ड एंड कफ की लाइक हनी टच, और ये जरूर आप घर पे रख सकते हैं। बहुत ही इजी और अच्छे वे में आप इसको मसाज कर सकते हैं, दे सकते हैं बच्चों को सोते समय में और सोने से या तो पहले, तो इजीली रहेगा आपके लिए भी। तो ये रहा मेरा आज का आपके लिए वीडियो जो कि रिक्वेस्टेड था। मैं घरेलू उपाय करती हूँ तो उसके लिए मैंने आप लोगों को बता दिया, बट अगर आपको कुछ ज्यादा सीरियस कंडीशन लगती है तो उसके लिए आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। आई होप आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, लाइक के साथ शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। शेयर आप फैमिली एंड फ्रेंड्स में कीजिए जिनके घर में छोटे बेबी हैं। ये 4-5 ईयर्स तक के बेबी को भी एप्लीकेबल होता है और न्यूबॉर्न बेबी के लिए भी है, तो आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने के बाद आप प्लीज बेल आइकन को भी प्रेस करवाइए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।